यदि आपको हाथ मोड़ने में, फैलाने में दर्द होता हो, जॉइंट पेन हो, कहीं भी दर्द होता हो, पाँचों उंगलियों में दर्द होता हो, कान में आवाज़ें आती हों, तो आपको क्या करना है, TW5 दोनों कलाई में होता है, यहाँ पे बीचों बीच वहाँ जॉइंट पे, यहाँ पे TW5 का पॉइंट होता है। इसमें क्या करना है, आप टेप ले लें, मेडिकल स्टोर से मिलता है, उसमें मटर के दाना लगा दें, या तो आप क्लस्टर मैग्नेट, देखिए ये क्लस्टर मैग्नेट इसको बोलते हैं, ये जो है इसको इस पर लगा दें। ये देखिए ये पॉइंट होता है TW5 का, बीचों बीच सेंटर में लगाना है, यहाँ पे इस सेंटर में लगा दें। इससे देखेंगे ये सब दर्द की समस्या समाप्त हो जाएगी। स्वास्थ्य संबंधी वीडियो हम डालते रहते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें दूसरों को भी।